Welcome students for your new lecture in the series of renewable energy resources. In last lecture we had seen about hydrogen as a source of energy. We had seen how hydrogen can be used as a source of energy and what are difficulties in usage of hydrogen at present. The technological advances are required for the usage of hydrogen as a source of energy, but it can be serving as a universal source of energy because of the amount of energy that is given by hydrogen when it is converted to water molecule. And it is also a greener source of energy because it produces water as a output. So there is no pollutants that are involved in this process, and hence it will be a better source of energy if technological advances or technological inputs are being taken into considerations. Today we will be concentrating on solar cells. Solar cells, we now know that there are a lot of solar cells are being implemented in India and also in different countries to utilize the solar power or the power that has been given by sun to utilize it for different purposes in generation of the electrical energy and many other energies that we require for day-to-day life. The solid matter can be classified into three different types: one as an insulator, second as a semiconductor, and third as a conductor. Depending on what is the energy gaps between the conduction band and the valency band. There are two bands present in every solid. One is a valency band and another one is a conduction band. We know that the metals are very good conductors of electricity, but they are good conductors of electricity because their conduction band contains a lot of electrons which are free-flowing electrons, which are almost free-flowing electrons, and they are not associated with any particular atoms, but they are belonging to the complete sheet of metals that are present. So electrons can be utilized for conduction of electricity. Now that happens because the gap between conduction band and valency band is very small. In an insulator, this gap between the valency band and conduction band is very large. This gap is very large, and because of that, at room temperature, the electrons cannot be shifted to the conduction band. And hence, as there are no electrons in the conduction band, the electricity does not flow through these materials. Hence, they are all called as insulators because they insulate the electricity, they insulate the shock, electrical shocks. Hence, they are called as insulators, where the energy gap is quite large, more than 10 electron volt energy gap is present between valency band and conduction band. There is another material called as conductors. In conductors, the conduction band is generally overlapping the valency band. यहाँ पे हमारा जो वैलेंसी बैंड होता है, वैलेंसी बैंड मीन्स जो हमारे वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं एटम्स में, जो लास्ट ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन्स जो रहेंगे वो वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स हमारे जो वैलेंसी शेल्स हमारे होते हैं. जैसे फॉर एग्जांपल इन कार्बन, कार्बन हैज ए इलेक्ट्रॉनिक एटॉमिक नंबर ऑफ कार्बन इज 6, सो इट्स इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन विल बी 1s2, 2s2, 2p6. इसका वैलेंसी शेल जो होगा वो 2s2 2p6 होगा, 2s2 2p4. एटॉमिक नंबर इज 6, सो इट विल बी 1s2 2s2 एंड 2p2. सो यहां पे हमारा 2s ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन्स है और 2p ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन्स है, ये टोटल हमारा वैलेंसी शेल हुआ. सिमिलरली अगर हम दूसरे एटम्स में देखें, फॉर एग्जांपल कॉपर अगर हम देखते हैं तो इसमें होता है 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d9. तो इसमें जो वैलेंसी शेल होगा, दैट वैलेंसी शेल विल बी, दिस विल बी द वैलेंसी शेल, बिकॉज यहाँ पे 3d और 3p6 बीच में एनर्जी गैप काफी ज्यादा होता है. So we will have this particular 4s2 3d9 will be our valency shells. So ये हमारा यहाँ पर valency shell होता है. वैसे ही अगर हम sodium का देखें, तो atomic number of sodium is 11, and so it will have 1s2, 2s2, 2p6, 3s1.
इसमें ये 3s जो ऑर्बिटल है दिस विल बी अवर वैलेंसी शेल एंड देयर इज 3p0 तो पी ऑर्बिटल थर्ड पी ऑर्बिटल विल बी हैविंग नो इलेक्ट्रॉन सो 3p0 ये हमारा वैलेंसी शेल होता है। तो ये वैलेंसी शेल में जो कंडक्टर्स होते हैं इनका ये वैलेंसी शेल और उसके ऊपर वाला जो कंडक्शन बैंड होता है जस्ट उसके ऊपर में कंडक्शन बैंड होता है जहां पे इलेक्ट्रॉन्स अगर मूव करते हैं तो दोस इलेक्ट्रॉन्स आर फ्री टू मूव दे आर नॉट अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ एनी न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में वो नहीं होते हैं। सो इसकी वजह से वो फ्री फ्लोइंग इलेक्ट्रॉन्स होंगे और ये फ्री फ्लोइंग इलेक्ट्रॉन्स जो जिस बैंड में घूमते हैं उस बैंड को हम बोलते हैं कंडक्शन बैंड। सो कंडक्टर्स में ये कंडक्शन बैंड और वैलेंसी बैंड के बीच में गैप जीरो हो जाता है। मेनी अ टाइम्स ये जो बैंड्स होते हैं ये एक दूसरे को ओवरलैप करते हैं, इसकी वजह से इलेक्ट्रॉन्स फ्रीली ट्रैवल करते हैं वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड में और कंडक्शन बैंड से वैलेंसी बैंड में। देयर इज अ फ्री फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बिटवीन द टू बैंड्स एंड देयरफॉर कंडक्शन बैंड इज हैविंग इलेक्ट्रॉन्स एट एनी गिवन टाइम। तो कभी भी कंडक्शन बैंड में कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन्स वहां पर रहते ही है और इसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टेंस बहुत इजीली होता है। कंडक्शन जो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन होता है वो इजी होता है और फास्ट भी होता है, इसकी वजह से ये मटेरियल्स को हम बोलते हैं कंडक्टर्स। इसके अलावा इंसुलेटर्स और कंडक्टर्स के अलावा एक दूसरे मटेरियल्स भी होते हैं जिनके बीच में जो गैप होता है कंडक्शन बैंड और वैलेंसी बैंड का, ये गैप होता है अराउंड 1 to 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स का। 1 to 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स का गैप होने की वजह से रूम टेम्परेचर में हम कुछ इलेक्ट्रॉन्स वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड में डाल सकते हैं, एक आध दो इलेक्ट्रॉन्स कुछ वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड में जा सकते हैं। इससे ये होता है कि बहुत ही कम मात्रा में इलेक्ट्रॉन्स कंडक्शन बैंड में रहते हैं जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है लेकिन इतनी ज्यादा नहीं कि जो मेटल्स में होती है या जो कंडक्टर्स में होती है उतनी ज्यादा नहीं होती है, बट इंसुलेटर की तरह जीरो भी नहीं होता है। देयर विल बी सम कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी विल बी देयर इन दीज मटेरियल्स, सो दिस मटेरियल्स आर कॉल्ड एज सेमी कंडक्टर्स। दीज आर नॉट एज गुड एज कंडक्टर्स एंड नॉट एज बैड एज insulators, they are in between insulator and conductors, hence they are called as semiconductors. The semiconductors can be of the materials used in semiconductors are generally germanium or silicon. The semiconductors can be of two types. One is a intrinsic semiconductors and second is a extrinsic semiconductors. Intrinsic semiconductors means ye pure materials hote hain, इसमें कोई डोपिंग नहीं होता है या कोई इम्प्योरिटी नहीं होता है, इम्प्योरिटीज यहाँ पे प्रेजेंट नहीं होते हैं, 100% प्योर एक ही सिंगल टाइप के एटम्स होते हैं, सिंगल एलिमेंट के एटम्स अगर वहां पे रहेंगे तो दैट इज कॉल्ड एज इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स। प्योर फॉर्म्स ऑफ जर्मेनियम एंड सिलिकॉन फॉर्म्स इज इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स, इसका वैल्यू कम होता है बट एक्सट्रिंसिक कंडक्टर्स जो होते हैं उनका वैल्यू ज्यादा होता है बिकॉज यहाँ पे एक्सट्रिंसिक कंडक्टर्स में impurities rehti hai but it is a very small impurities are present in it and that impurities can be controlled, how much impurities we want it that can be controlled over here depending on the impurities type, that is whether we have a pentavalent impurity or a trivalent impurity. Hamara semiconductors jo hota hai wo germanium ya silicon hota hai and both of these are tetravalent means yahan pe valency shell mein unke 4 electrons hote hain, so ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए 4 और इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत होती है, सो इट इज अ टेट्रावेलेंट कंपाउंड्स, दीज आर जर्मेनियम और सिलिकॉन्स। सो सेमीकंडक्टर्स में अगर हम इम्प्योरिटीज पेंटावेलेंट डालते हैं तो पेंटावेलेंट में से 4 इस जर्मेनियम या सिलिकॉन के साथ बॉन्ड बनाएंगे और जो पांचवा एक रह जाएगा दैट कैन बी यूटिलाइज फॉर कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, so that we call it as extra electron is present, so extra negative charge is present and hence we call it as a n type of semiconductor. This can be examples, the impurities that are added into this are either phosphorus, arsenic or antimony or any other pentavalent impurities can be added into this. The second type of extrinsic semiconductors is p type semiconductors. Isme kya hota hai, we are adding impurities of a trivalent atoms जहाँ पे कि 3 इलेक्ट्रॉन्स जहां पर होते हैं जैसे कि अल्यूमिनियम है, देन इंडियम, बोरॉन, गैलियम, दीज आर ट्राइवेलेंट एटम्स
जिसमें कि वैलेंसी शेल में उनके तीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये तीन इलेक्ट्रॉन्स सिलिकॉन के तीन इलेक्ट्रॉन्स के साथ में बाइंड करेंगे, लेकिन चौथा इलेक्ट्रॉन सिलिकॉन का खाली रह जाएगा अनबाइंड, उसका जो सामने पेयर होगा वो वहां पे खाली जगह रहेगी। सो खाली जगह मीन्स देयर इज अ होल दैट इज क्रिएटेड देयर एंड दैट होल कैन बी यूटिलाइज्ड फॉर मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस एंड दैट हाउ दैट इज हाउ वी कैन कंडक्ट द इलेक्ट्रिसिटी। लेकिन यहाँ पे होल होता है, होल कैन बी रिप्रेजेंटेड एज ए पॉजिटिव चार्ज बट देर इज नो चार्ज इन इट, बट वी कैन रिप्रेजेंट इट एज ए इट इज हैविंग लेस नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। सो लेस नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन मीन्स लेस नेगेटिव चार्ज, सो इट इज कॉल्ड एज ए पी टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर। द एग्जांपल्स ऑफ ट्राइवेलेंट इम्प्यूरिटीज इज गैलियम, बोरॉन, इंडियम और एल्यूमिनियम और एनी अदर ट्राइवेलेंट इम्प्यूरिटीज कैन बी एडेड टू फॉर्म ए पी टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर। देर आर टू टाइप्स, पी टाइप एंड एन टाइप सेमीकंडक्टर्स आर प्रेजेंट। दीज आर यूटिलाइज्ड इन मेनी डिफरेंट मटेरियल्स, डायोड्स एज वेल एज मेनी अदर मटेरियल्स। सेमीकंडक्टर मटेरियल्स कैन बी प्रिपेयर्ड बाय यूजिंग दिस एन टाइप एंड पी टाइप सेमीकंडक्टर्स। द इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर स्ट्रक्चर्स विल बी वेरी मच सिमिलर टू दिस, वेयर द सिलिकॉन और जर्मेनियम are having they are tetravalent, so they will be forming bond with four different silicon atoms. This is one, here two, three and four atoms. This silicon, central silicon, is forming bond with four different atoms via these four electrons. Four orbitals will be overlapping with them so that the four covalent bonds will be formed. And as these are depicting the covalent bonds, each bond will be having two electrons, one electron shared by each of the silicon atoms. Hence, these are our valency electrons. These valency electrons, if they are promoted slightly into the conduction band, then it will be utilized for conduction of the electricity. ये होता है हमारा intrinsic semiconductor. Intrinsic semiconductor में कोई extra electrons नहीं होता है या कोई extra positive charge भी नहीं होता है या hole भी नहीं होता है, इसकी वजह से इसमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। बट व्हेन वी गो फॉर एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स, देन दिस एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स आर डोप्ड विद आइदर अ पेंटावेलेंट इंप्यूरिटीज और अ ट्राइवेलेंट इंप्यूरिटीज। पेंटावेलेंट इंप्यूरिटी लाइक एंटीमनी, इफ इट इज एडेड इन टू इट, अ वेरी स्मॉल अमाउंट ऑफ antimony or phosphorus or arsenic, if they are added into it, then four of the five electrons, antimony, phosphorus या arsenic में पांच electrons होते हैं valency shell में, इन पांच में से चार electrons ये चार silicon के साथ bind करने में utilize होते हैं। four covalent bonds form होते हैं, so ये four covalent bonds इसमें यहाँ पे bind हो जाते हैं, four electrons वहां पे utilize होते हैं, पांचवा electron जो होता है ये खाली रह जाता है, इसका कोई बॉन्ड पेयर नहीं होता है, इसलिए ये फ्री होता है, अवेलेबल फॉर फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो ये जो इलेक्ट्रॉन होता है ये फ्रीली अवेलेबल होता है एक जगह से दूसरी जगह पे जाने के लिए। इसमें थोड़ा सा एनर्जी अगर हम देते हैं तो ये इलेक्ट्रॉन इजीली मूव करता है एंड दैट इज व्हाट ब्रिंग्स अबाउट द कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इन द सेमीकंडक्टर। तो ये इलेक्ट्रॉन है एंड इट इज ए नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन, सो वी कॉल दिस एज ए एन टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर। यहाँ पे ये फिफ्थ वैलेंसी इलेक्ट्रॉन है, दिस विल बी गिविंग राइज टू द कंडक्टिविटी इन द सेमीकंडक्टर। ऑल्दो इट इज कॉल्ड एज ए एन टाइप, देयर इज नो नेगेटिव चार्ज इन दिस सेमीकंडक्टर। यहाँ पे हमें ये बात ध्यान में रखनी है कि इसमें चार्ज कुछ नहीं होता है, न्यूट्रल होता है। एंटीमनी का इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है कि उसके पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं वैलेंसी शेल में, जिसमें से चार यहाँ यूटिलाइज होते हैं, पांचवा ऐसे ही रह जाता है जिसका पार्टनर नहीं मिलता है। पार्टनर नहीं मिलता है इसलिए वो इधर उधर घूमने के लिए फ्री होता है एंड दैट इज हाउ इट इज यूटिलाइज्ड फॉर द कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। सो दिस विल बी गिविंग राइज टू एन एन टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर। दूसरा होता है पी टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर, जहां पे ट्राइवेलेंट एटम्स हम डोप करते हैं। एडिशन ऑफ इंप्यूरिटीज इनटू Intrinsic semiconductor means it is a pure semiconductor. So addition of impurity in intrinsic semiconductors is called as doping. This process we call it as doping, and the intrinsic semiconductor which is being added with
impurities is called as a extrinsic semiconductor, or it is called as a doped semiconductor. It is called as a doped semiconductor, or it is called as a extrinsic semiconductor. So this extrinsic semiconductor, if it is a p type of semiconductor, then the doping will be done by a trivalent atoms. So इसमें doping में हम trivalent atoms add करते हैं, mix it uniformly. और इसमें suppose we are adding boron, तो boron is a trivalent, so three electrons वहां पे रहेंगे. ये तीन electrons तीन covalent bond यहाँ बनाते हैं. चौथा bond silicon के साथ वो बनाता है, लेकिन वहां पे उसका एक empty orbital participate करता है bond बनाने के लिए, because it is not having the fourth electron in its valence shell, so वो अपना empty orbital उधर प्रोवाइड करता है बॉन्ड बनाने के लिए. सिलिकॉन के पास भी एक ही इलेक्ट्रॉन है, एंड वी नो दैट बॉन्ड इज फॉर्म्ड बाय टू इलेक्ट्रॉन्स, नॉट बाय वन इलेक्ट्रॉन. सो यहाँ पे एक होल क्रिएट हो जाता है. इस होल में इलेक्ट्रॉन आ सकता है, देयर इज अ स्पेस फॉर इलेक्ट्रॉन टू गेट अकोमोडेटेड. सो इसमें क्या होता है कि यहां से इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट होता है. तो यहां से इलेक्ट्रॉन यहां शिफ्ट हुआ तो इधर में एक होल क्रिएट हो जाएगा. ये होल में यहां से यहां पर एक इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होगा, सो यहां होल क्रिएट होगा. सो व्हाट इज हैपनिंग इज द इलेक्ट्रॉन इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन एंड होल इज मूविंग फ्रॉम हियर टू हियर देन हियर एंड सो ऑन. सो होल हमारा यहां से यहां पे ट्रैवल कर रहा है, बट एक्चुअली होल ट्रैवल नहीं कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स ट्रैवल कर रहे हैं इन ऑपोजिट डायरेक्शन. सो जैसे इलेक्ट्रॉन्स ट्रैवल कर रहे हैं मीन्स इट इज अ कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. सो पी टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर्स में कंडक्शन बैंड में हमें इलेक्ट्रॉन्स को ट्रांसफर करने की जरूरत नहीं पड़ती है. होल्स में इलेक्ट्रॉन्स आजू बाजू से आ जाते हैं वहां पे. सो इन दैट वे द इलेक्ट्रिसिटी इज गेटिंग कंडक्टेड. सो कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कैन बी कैरिड आउट इन दिस पर्टिकुलर वे इन ए पी टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर्स. वी कैन यूज दिस पी टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर एंड एन टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर्स फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ सोलर सेल्स. सोलर सेल्स is made up of a thin wafer silicons. Very thin wafer of silicon is there because यहाँ पे इसका जो thickness जो होता है, ये जो thickness है silicon का, this is something around 0.3 mm. It is just only 0.3 millimeters thickness of solar cells is present, while its length will be 3.6 centimeters. लेंथ इसका काफी बड़ा होता है, 3.6 सेंटीमीटर का होता है, लेकिन उसका जो थिकनेस होता है वो सिर्फ 0.3 mm होता है. यहाँ पे हमने थिकनेस को ब्रॉड किया हुआ है ताकि हम समझ सके कि अंदर में लेयर्स क्या होती है, ये हमें समझ में आए, इसके लिए हमने इसको ब्रॉड निकाला है. बट एक्चुअल में ये जो होता है 0.3 mm ऑफ थिकनेस ऑफ सोलर सेल इज प्रेजेंट हियर, एंड द विड्थ ऑफ दिस will be about length of this will be about 3.6 centimeter and width will be 0.3 mm of 0.3 mm only. इसमें हमारा ऊपर में एक ग्लास कोटिंग होता है जो कि it will be serving for safety of the solar cell. And ये ग्लास हमारा जो होता है वो ट्रांसपेरेंट ग्लास होता है. सो सनलाइट ऊपर से आएगा तो ऊपर से सनलाइट अंदर एब्जॉर्ब होगा. वी विल हैव एन टाइप एंड पी टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर्स प्लेस्ड वन ओवर द अदर, और इसके जो बीच में जो पार्टीशन होगा, दिस पार्टीशन वी कॉल इट एज पी एन जंक्शन. ये हमने फिजिक्स में पढ़ाई है. सो दिस इज पी एन जंक्शन जो कि पी टाइप और एन टाइप के सेमीकंडक्टर्स को सेपरेट करता है. सो इट विल बी अ पी एन जंक्शन टाइप ऑफ thing that will be present in between the two semiconductors. ऊपर और नीचे में हमारा contact grids होते हैं जिसके through की electricity flow कर सकती है. The actual solar cells will be something like this, where यहाँ पे हमारा ये glass cover होता है. This is a protective glass layer is present. Below this glass layer there is a front contact grid is there. ये generally टिटेनियम से बना हुआ होता है, टिटेनियम एंड ऑल्सो सिल्वर इलेक्ट्रोड्स. सो इट विल बी अ टिटेनियम सिल्वर इलेक्ट्रोड्स आर प्रेजेंट फॉर कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, और ये हमारे लाइंस में होते हैं, नॉट कवरिंग फुल्ली. तो फुल कवर नहीं करते हैं लेकिन लाइंस में होते हैं, और ये काफी थिन होते हैं जिसकी वजह से कि जो सनलाइट ऊपर से यहाँ पे आता है वो सनलाइट इजीली ये इलेक्ट्रोड्स के थ्रू पास होकर के नीचे एन टाइप सेमीकंडक्टर तक पहुंचना चाहिए. तो ये काफी थिन होगा और सनलाइट इजीली उनके थ्रू पास हो जाएगा.
इसके ऊपर में ग्लास जो कवर होता है, ग्लास कवर और इलेक्ट्रोड के बीच में एक एंटी रिफ्लेक्टिव कोटिंग होता है। एंटी रिफ्लेक्टिव कोटिंग इज जस्ट बिकॉज कि जो सनलाइट अंदर ट्रैप हुआ है वो सनलाइट एब्जॉर्ब होना चाहिए, ना कि यहाँ से वापस बाहर जाना चाहिए, बाहर ना जा सके, इसके लिए ये एंटी रिफ्लेक्टिव कोटिंग होता है, ताकि ये जो सनलाइट सन रेज जो अंदर एब्जॉर्ब हुए हैं वो कंप्लीटली नीचे चले जाए, एब्जॉर्ब हो जाए, ना कि बाहर निकल जाए, बाहर निकलने वो नहीं देता है एंटी रिफ्लेक्टिव कोटिंग। इसके नीचे में होता है इलेक्ट्रोड्स, फ्रंट ग्रिड ऑफ इलेक्ट्रोड, और सबसे लास्ट में नीचे में होता है बैक ग्रिड ऑफ इलेक्ट्रोड। ये ग्रिड नहीं होता है बैक, सो इसलिए हम इसको बोलते हैं बैक कॉन्टैक्ट। यहाँ पे क्या होता है कि ये पूरा सरफेस नीचे का कवर करता है, ऊपर में सिर्फ ये ग्रिड टाइप का होता है, नीचे में पूरा सरफेस कवर करता है, बिकॉज वहां पे सनलाइट नीचे से आने का कोई चांस नहीं होता, इसलिए वी कंप्लीटली कवर द बॉटम सरफेस बाय द सेम मटेरियल, टाइटेनियम सिल्वर इलेक्ट्रोड्स और एनी अदर मेटल्स ऑल्सो गुड कंडक्टर्स ऑफ मेटल वी कैन यूज इट देयर। तो ये इलेक्ट्रोड्स के जस्ट नीचे में हमारा होता है एन टाइप ऑफ सेमी कंडक्टर, और उसके नीचे में यहाँ पे हमारा पी एन जंक्शन होगा, देन वी हैव अ पी टाइप ऑफ सेमी कंडक्टर, एंड उसके नीचे में हमारा बैक कॉन्टैक्ट ग्रिड होता है। एन टाइप ऑफ सिलिकॉन हैज फ्री इलेक्ट्रॉन्स, तो यहाँ पे जैसे ही सन रेज इसमें फॉल करते हैं तो सन रेज फॉल होने के बाद में वो इलेक्ट्रॉन सन रेज का एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स एब्जॉर्ब करते हैं एंड दे गो इन टू द कंडक्शन बैंड, एंड एज दे गो इन टू द कंडक्शन बैंड दे विल क्रॉस दिस पी एन जंक्शन एंड मूव इन टू पी टाइप ऑफ सेमी कंडक्टर, बिकॉज पी टाइप में होल्स रहते हैं, तो होल्स होते हैं इसलिए वहां पे इलेक्ट्रॉन्स वहां पे जा सकते हैं। एज देर आर इलेक्ट्रॉन्स आर मूविंग इन टू इट, द इलेक्ट्रॉन्स विल बी एब्जॉर्ब बाय द बैक कॉन्टैक्ट ग्रिड एंड देन दे विल बी ट्रांसफर्ड अगेन बैक टू द फ्रंट कॉन्टैक्ट ग्रिड, और फ्रंट कॉन्टैक्ट ग्रिड से ये नीचे इलेक्ट्रॉन्स वापस आ जाते हैं। सो इसमें क्या होता है कि देर इज एन इलेक्ट्रॉन मूवमेंट इज हैपनिंग। इलेक्ट्रॉन मूवमेंट कैसे होता है कि ऊपर से सन रेज एब्जॉर्ब होते हैं, सन रेज एब्जॉर्ब होते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स उसको एब्जॉर्ब करते हैं सन रेज को, और एब्जॉर्ब करने के बाद वो वैलेंसी शेल से कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं, वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड में जाते हैं, कंडक्शन बैंड में जाने के बाद में वो फ्री हो जाते हैं, सो फ्री होने के बाद वो एन टाइप से पी टाइप सेमीकंडक्टर में चले जाते हैं। एन टाइप से पी टाइप सेमीकंडक्टर में आ गए तो पी टाइप में हमारे पास ऑलरेडी होल्स होते हैं, पॉजिटिव टाइप होता है तो होल्स होंगे, वहां पे होल्स हैं तो उस होल्स में वो इलेक्ट्रॉन्स अकोमोडेट होते हैं, मीन्स एक्स्ट्रा नेगेटिव चार्ज आ जाता है, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए इलेक्ट्रॉन्स सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स गेट्स ट्रांसफर टू द लोअर बैक कॉन्टैक्ट ग्रिड। जो बैक कॉन्टैक्ट जो नीचे में कॉन्टैक्ट है मेटल का उसमें वो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते हैं, और वहां से इलेक्ट्रॉन्स निकल करके ऊपर के कॉन्टैक्ट ग्रिड में वापस आते हैं थ्रू द सर्किट। तो थ्रू द सर्किट मीन्स जहां पर भी हमको उस जो इलेक्ट्रिसिटी ये जो फ्लो हो रही है, मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन वी कॉल इट एज इलेक्ट्रिसिटी। सो जैसे ही इलेक्ट्रॉन्स मूव हो रहे हैं तो इलेक्ट्रिसिटी भी मूव हो रहा है, एंड एज द इलेक्ट्रिसिटी इज मूविंग इट कैन बी यूटिलाइज टू जनरेट पावर, जहां पे लाइट स्विच ऑन कर सकते हैं या जहां कहीं भी हमको उसकी जरूरत होती है वहां पर हम उसको यूटिलाइज कर सकते हैं, एंड इलेक्ट्रॉन्स देन आर बैक ट्रांसफर टू द अपर ग्रिड। अपर ग्रिड में आने के बाद में वो वापस से एन टाइप सेमीकंडक्टर में पहुंच जाते हैं। सो वन फुल साइकिल मूवमेंट हो जाता है एक रे एब्जॉर्ब करने के बाद, वैसे ही जितने रेज आप एब्जॉर्ब करोगे उतने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स उस सर्किट में मूव करते हैं। द ओवरऑल एफिशिएंसी ऑफ द सेल इज लेस, इट्स ओनली अबाउट 15-20%। द ओवरऑल एफिशिएंसी इज वेरी लो, 15-20% ओनली। नाउडेज वी आर हैविंग इट लिटिल हायर देन दिस 15-20%, वी आर हैविंग अ लिटिल हायर अबाउट 25-30% ऑफ एफिशिएंसी वी गेट इट विद द सोलर सेल्स, बट स्टिल द वर्क इज नीडेड टू इम्प्रूव दिस एफिशिएंसी। दिस एफिशिएंसी मीन्स की आउट ऑफ 100 रेज दैट आर बीइंग एब्जॉर्ब और इंसिडेंट ऑन द सोलर सेल ओनली 15-20 आर रेस्पॉन्सिबल फॉर the electron movement or the generation of solar power. The cell operates with this efficiency. The power output of a single solar cell is very small because of the size is very small. Hence, if a power is needed on a large scale, an array of solar cells are required. Means, वहाँ पे हमें panels बनाने पड़ेंगे, उस panels में thousands of solar cells एक साथ ऐसे grid में लगे हुए होंगे. And that we call it as a solar panels. ये सोलर पैनल्स देन वी कैन यूटिलाइज इट फॉर लार्ज स्केल प्रोडक्शन। हमारे यहाँ पे राजस्थान में एंड ऑल्सो इन आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना वी हैव
large scale generation of solar power. यहाँ पे हमारा generally 1 gigawatt of solar power generation का हमारा target है and we are moving very fast ahead to achieve that target. The government is looking for installation of the solar powers. Nowadays ये solar panels हमारे घरों के ऊपर भी लग सकते हैं और factories में भी ऊपर में लगते हैं whereby we can utilize the power generated through this solar cells. Use of extra pore silicon increases the cost of the cell as well as that of the energy produced. Hence, the need to replace it with semiconducting materials that are cheaper. हमारा जो semiconductors अभी हम कर रहे हैं, silicons जो हम semiconductors कर रहे हैं, जो that requires a highly pure silicons are required. Germanium या silicon very very pure हमारे होने चाहिए. इसकी वजह से इसका जो cost है वो काफी ज्यादा हो जाता है. And we need to reduce that cost. The cheaper materials sought or required uses molecular semiconductors instead of elemental semiconductors. That is, instead of silicon and germanium, we can use other compounds also. Instead of just elements, we can use compounds as a semiconductors. Various compounds like gallium arsenide, lead telluride, or cadmium sulfide are utilized. That is, cadmium sulfide, lead telluride, as well as gallium arsenide are utilized for generation of semiconductors. We have been successful in doing so. They have been tried, but commercial scale में अभी तक ये आए नहीं है because of the cost. इनके cost काफी ज्यादा हो जाते हैं, इसकी वजह से ये अभी हमारे कमर्शियल स्केल में नहीं आए. सो दिस इज अबाउट द सोलर सेल्स दैट वी हैव लर्न. थैंक यू.